মুসলিমদের ওয়াকা বোর্ডের সম্পত্তির ওপরে আমাদের দেশে সরকার নজর পড়েছে তার বিরুদ্ধে একটি বিল আনছে সেই বিলের বিপক্ষে আপনারা এই যে স্ক্যানারটা দেখছেন স্ক্যানার ওপরে স্ক্যান করুন লেন্সে যে ক্যান্স ওতে করুন এবং জিমেল ওপেন হয়ে যাবে সেখানে যে লেখাগুলো আসবে লাস্টেবেলায় সেন্ড করে দেবেন তাহলে হবে কীভাবে সেন্ড করতে হবে আপনারা শুনুন ভালো করে ভিডিওটা তারপরে আপনারা স্ক্যান করে সেন্ড করে দিন এবং মুসলিম সম্পত্তিরকে বাঁচান কারণ আপনারা আগে না নাহলে হবে না গিয়েই এটা লাস্ট ডেট এর স্ক্যান করার পাঠানো আপনারা অতি সত্য তাড়াতাড়ি পাঠিয়ে দিন এবং কি কি লেখা আসবে আপনারা সবই দেখতে পাবেন এবং চ্যানেলটিকে ভালো লাগলে সাবস্ক্রাইব করবেন শেয়ার করবেন धन्यवाद गवर्नमेंट के जरिए जो वक्त अमेंडमेंट बिल लाया जा रहा है तो ये मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की तरफ से क्यू आर कोड भेजा गया है जिसके जरिए आसानी हम जो हमारा एहतजाज है वो आसानी से दर्ज करा सकते हैं तो हमें किस तरह कराना है हमें ये गूगल का एप्लीकेशन ओपन करना है इसमें यह लेंस का बटन दबाना है आपको ये क्यू कोड सर्च करना है उस पर आपको एक लिंक आएगी तो आपको उस लिंक पे क्लिक करना है आप वो लिंक क्लिक करेंगे तो एक पेज खुलेगा उस पर लिखा रहेगा ओपन जी मेल जी आपने जी ओपन किया उसमें जो पूरा कंटेंट है वो अपना आप आ जाएगा आपको फिर जाकर के यहाँ सिर्फ अपना सेंड बटन दबाना है और आप ये स्कैनर ऐप के जरिए स्कैन कर सकते हैं आप गूगल एप्लीकेशन के जरिए स्कैन कर सकते हैं आप गूगल लेंस के जरिए स्कैन कर सकते हैं तो ये बहुत आसान है और अगर आपका जीमेल लॉग नहीं है तो ये पेज खोलने के बाद आप जब दिटे, आपकी दिटे, गूगल डिटेल्स है जीमेल डिटेल्स आपको लॉग करना है आईडी पासवर्ड डाल के और उसको स्कैन करके आपको ये अपना एहतियात दर्ज करवाना है हमारी आप सबसे मौद्दबाना दरख्वास्त है कि आप ये स्कैन करिए और जो अमेंडमेंट बिल लाया जा रहा है वक्त प्रॉपर्टी के अगेंस्ट तो उसके लिए अपना एहतजा दर्ज कराएं जजाक